हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल ऑल टेक स्टडी के एक नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट के बारे में। इस डेट को आएगी दोस्तों, किस तिथि को रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट आने वाला है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या होगा, कब होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, ये सारी बात हम इस वीडियो में बात करेंगे। आपका सारा कन्फ्यूजन दूर होगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, जो भी चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको ऐसा बटन दिख रहा होगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बगल में बेल आइकन भी बनेगा, इस पर भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालूं आपको अपडेट पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इस कड़ी में आगे क्या है। तो दोस्तों, इसमें रेलवे ने अब घोषणा किया है। चलिए मैं आपको सारा बात हिंदी में समझाता हूँ, आप टेंशन मत लीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, कहा जा रहा है द रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड RRB हैड डिसाइडेड टू डिक्लेयर द रिजल्ट फॉर ग्रुप डी रिक्वायरमेंट एग्जाम। दोस्तों, रेलवे ने डिसाइड किया है, उसने डिसाइड किया है रेलवे ने कि हम रिजल्ट देंगे ग्रुप डी का 13 फरवरी 2000। जी हाँ दोस्तों, आपका 13 फरवरी को आपका रिजल्ट घोषित करेगा, रेलवे ने ये डिसाइड किया है। तो चलिए और क्या कह रहा है इसमें, ऑफिशियल द रिजल्ट विल बी अपलोडेड ऑन ऑल ऑफिशियल वेबसाइट। दोस्तों, रेलवे का जो ग्रुप डी का रिजल्ट आएगा वो ऑल ऑफिशियल वेबसाइट, जितने भी रेलवे के वेबसाइट है उन सभी पर अपलोड किया जाएंगे, इंक्लूडिंग सेंट्रल एंड रीजनल। सेंट्रल बोर्ड का जो है, केंद्र सरकार का जो साइट है उस पर, और आपका जो बोर्ड है उस सभी रीजनल सिलेक्टेड कैंडिडेट बोर्ड में भी डाला जाएगा। आगे बोल रहा है सिलेक्टेड कैंडिडेट विल बी हैव अपीयर फॉर द फिजिकल टेस्ट। दोस्तों, जितने स्टूडेंट का इसमें रिजल्ट आएगा, जो आने वाला रिजल्ट है, उस सारे लड़के पीईटी के लिए फिजिकल इंडोरेंस टेस्ट के लिए क्वालिफाई करेंगे और उनका फिजिकल इंडोरेंस होगा। आगे बोल रहा है ए फाइनल मेरिट लिस्ट कंस्टिट्यूटिंग, एक फाइनल मेरिट लिस्ट आपका बनेगा ऑफ द मार्क्स फ्रॉम द एग्जाम विल बी रिलीज्ड बेस्ड ऑन व्हिच रिक्वायरमेंट विल बी जनरेटेड। जिस रिक्वायरमेंट के लिए आप जो एग्जाम जनरेट किया गया तो उस एग्जाम में आप जितना नंबर, जैसे आप ग्रुप डी का एग्जाम देकर आप इसमें जितना नंबर लाए होंगे उस बेसिस पे आपका रिजल्ट आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा। तो चलिए देखते हैं और क्या कह रहा है। विथ लेस देन ए वीक लेफ्ट टू रिजल्ट ऑफ द ग्रुप डी, एक सप्ताह के अंदर लेफ्ट फॉर द रिजल्ट ऑफ ग्रुप डी के रिजल्ट के एक सप्ताह के अंदर कैंडिडेट नीड टू मेक देम सेल्फ, वे अपने स्वयं को अवेयर ऑफ द नेक्स्ट स्टेज ऑफ द रिक्वायरमेंट प्रोसेस, वो अपने को अवगत कराएंगे, वे अपने को सचेत करेंगे, आपके करेंगे। द नेक्स्ट प्रोसेस विल बी कंस्टिट्यूशन, द नेक्स्ट प्रोसेस आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है पीटी एग्जाम। द नेक्स्ट प्रोसेस आपका अगला जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद आपका अगला प्रोसेस होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का और पीईटी एग्जाम का आपका होगा। कैंडिडेट्स नीड्स टू कैरी ऑल डॉक्यूमेंट एंड इन द प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट फॉर द सेम। दोस्तों, यहाँ पे आपका कहा जा रहा है आपको कि कैंडिडेट टू कैरी करे अपना सारा सामान, ऑल द डॉक्यूमेंट एंड इन द प्रिस्क्राइब फॉर्मेट, जो निर्धारित फॉर्मेट है वो आपको सारा जो दिया गया उसी के समान आपको आपका सारा डॉक्यूमेंट को आपका कलेक्ट करना होगा, कैरी करना होगा, उसके बाद आपको वही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। आपको यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको क्या क्या आपको वेरिफिकेशन में ले जाना है, आपके कागजात, वही हम आपको डॉक्यूमेंट बता रहे हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला कह रहा है कि मार्कशीट ऑफ ऑल एग्जामिनेशन एज मेंशन इन द एप्लीकेशन। दोस्तों, आप जिस समय एप्लीकेशन किए हैं, एप्लीकेशन आप जिस समय अप्लाई किए थे उसमें आप जो डॉक्यूमेंट आपने दिया था ऑनलाइन के समय, वो सारे डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे देने होंगे। एड्रेस प्रूफ रिक्वायर्ड, वोटर आईडी कार्ड डिटेल्स एंड आधार कार्ड, आपसे एक एड्रेस प्रूफ भी वहाँ पे लिया जाएगा। वोटर आईडी कार्ड दीजिए या आधार कार्ड आप वहाँ पर अपने संलग्न कीजिए, वहाँ पर होगा। डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, आपका सर्टिफिकेट ऐसा मांगेगा जिस पर आपका डेट ऑफ बर्थ लिखा हो, क्लास 10 सर्टिफिकेट और बर्थ सर्टिफिकेट। अगर आपके पास क्लास 10 का सर्टिफिकेट है तो वो दीजिए, नहीं तो आपका बर्थ सर्टिफिकेट है वो दीजिए। कास्ट प्रूफ भी आपसे लिया जाएगा, आपका कौन से जाति से आप बिलोंग करते हैं उस कास्ट का प्रूफ भी आपको। पीडब्ल्यू कैंडिडेट्स, अगर आप विकलांग है तो आपको वहाँ पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को वहाँ पे वो सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। मेडिकल या फिजिकल फिटनेस, आपको मेडिकल भी सर्टिफिकेट वहाँ पे देना पड़ेगा कि हाँ आप एकदम तंदुरुस्त है, आप में कोई अथी नहीं, अगर है तो यहाँ पे आपको आपको पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। तो दोस्तों, आगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ यहाँ पे कौन कौन से, जब आपका रिजल्ट आएगा तो उसमें कौन कौन से फॉर्म आपके पास आएंगे जिसको आपको बनवाना होगा 7 दिन के अंदर। तो चलिए उसको हम देख लेते हैं। पहला फॉर्म है हमारा डिजेबिलिटी सर्टिफिकेट। दोस्तों, यहाँ पे अगर आप विकलांग है तो आपको विकलांग का सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा। दोस्तों, इसमें भी क्या कहा जा रहा है, इन केस अदर देन चूज मेंशन इन फॉर्म 1 and 2 and 3, अगर आप विकलांग नहीं तो आपको कोई बात नहीं। इसमें जो आपको नेम एंड एड्रेस ऑफ द मेडिकल अथॉरिटी इशू द सर्टिफिकेट, जहाँ से आप सर्टिफिकेट को इसी जिस आप हॉस्पिटल से सर्टिफिकेट को इसी कराएंगे वहाँ का आपका वहाँ उस पर नाम और मोहर रहना चाहिए। चलिए देखते हैं। और इसके बाद और क्या हम
क्या लगने वाला है दोस्तों। इसके बाद और लगेगा डिक्लेयर टू बी सबमिटेड बाय विजुअल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट, जिनको दिखाई देता है, जिसे विकलांग जो है उनके लिए, दोज कैंडिडेट हुज राइटिंग स्पीड इज अफेक्टेड बाय सेवरल पल्सी, जिनका राइटिंग स्पीड इफेक्टेड माने प्रभाव हुआ है उनके दिमागी पक्षपात से, दिमागी बीमारी से पक्षपात, उनके लिए भी यहाँ पे एक सर्टिफिकेट, यहाँ पे आपको ये सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। ऐसा फॉर्मेट आपके पास रहेगा। चलिए देखते हैं अगला सर्टिफिकेट कौन है दोस्तों। आगे आइए हम दिखलाते हैं आपको। डिजेबिलिटी सर्टिफिकेट है, विकलांगता का सर्टिफिकेट है। फिर यहाँ पे डिजेबिलिटी सर्टिफिकेट। चलिए इसमें क्या कह रहा है, इन केस ऑफ एम्पुटेशन, इन केस ऑफ एम्पुटेशन, अंग छेदन हो गया है आपका, या अंग में आपका कोई कहीं से भी आपके शरीर में कहीं भी कोई विकलांग है, और कंप्लीट परमानेंट पैरालिसिस, अगर आपको पैरालिसिस भी मार दिए हुआ है, अगर आपके और लिम्ब, अगर आपके शरीर के कोई से भी अंग में विकलांगता है, इन केस ऑफ ब्लाइंडनेस, इन केस ऑफ अगर आप ब्लाइंड अंधा भी है तो इन केस में भी आपको यहाँ पे एक डिजेबिलिटी सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों आपका ये फॉर्मेट रहेगा उस सर्टिफिकेट का, देख लीजिए। और चलिए आगे देखते हैं आगे कौन सा सर्टिफिकेट मांगे। देखिए यहाँ पे मांगा जा रहा है फिर से फॉर द कास्ट सर्टिफिकेट फॉर एससी, जो सिर्फ एससी या एसटी है, शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब है, उनके लिए सिर्फ यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। तो आपका उस सर्टिफिकेट का फॉर्मेट ये रहेगा। चलिए देखते हैं आगे और क्या दोस्तों। आगे है यहाँ पे ओबीसी सर्टिफिकेट। दोस्तों अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो, ओबीसी से बिलोंग करते हो तो आपको ओबीसी सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा। देखिए बता रहा है, फॉर्म ऑफ सर्टिफिकेट टू बी प्रोड्यूस्ड बाय द अदर बैकवर्ड क्लास, ओबीसी के लिए जो प्रोड्यूस होता है सर्टिफिकेट अप्लाइंग फॉर द अपॉइंटमेंट टू पोस्ट अंडर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, आपको भारत सरकार के अंदर में बनवाना पड़ेगा ओबीसी का सर्टिफिकेट। दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक होता है राज्य सरकार के अंदर में बनता है जो आप ब्लॉक से बनवाते हो, और एक होता है भारत सरकार के अंदर में, वो भी आपको ब्लॉक से ही बनता है, लेकिन इस पे डीएम का और एसडीएम का भी इस पे हस्ताक्षर रहता है। तो ये हो गया, आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ओबीसी सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा और इसका फॉर्मेट ऐसा ही रहेगा। तो चलिए दोस्तों ये आपका हुआ। चलिए ये आपका फॉर्मेट रहेगा उसका। चलिए आप आगे अब देखते हैं। चलिए इस जानकारी को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए, इसीलिए आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सभी को बताइए, जल्दी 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 शेयर इसको कीजिए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।